ये CRT टीवी है, देख सकते हैं इसमें साउंड नहीं आ रहा है। देखिए वॉल्यूम फुल कर दिए हैं फिर भी देखिए फिर भी नहीं आ रहा है। 81 वॉल्यूम है, साउंड नहीं आ रहा है इसमें। DTH का भी देख सकते हैं, DTH का भी वॉल्यूम बढ़ाने से नहीं आ रहा है, देख सकते हैं। अब नीचे देख सकते हैं ये DTH का है, ये देख सकते हैं। इसमें वॉल्यूम बढ़ाने पर भी इसका भी नहीं आ रहा है, इसमें भी। ये CRT टीवी देख सकते हैं, ये चाइना किट है जो लगा हुआ है इस बोर्ड टीवी में। ये सब वायर कनेक्ट है इसमें, देख सकते हैं आप। ये देख सकते हैं ये जैक, ये साउंड का जैक है। ये पैनल का है, ये सेंसर का है, ये आपका ऑडियो वीडियो का है। ऑडियो वीडियो केबल देख सकते हैं लगा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। साउंड प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा है। देखते हैं, सबसे पहले इसको चेक करते हैं इसमें क्या IC है। IC का दिखा दे रहा है, IC क्या नंबर का है। ये 5 लेग का है, 5 पिन का। ये UTC 2003 है IC, ठीक है। इसका सबसे पहले हम स्पीकर का चेक कर लेते हैं। स्पीकर खराब है या IC खराब है, क्या खराब है इसमें। तो ये स्पीकर का है, इसको हम बजर मोड पर ही डाल देते हैं। बजर मोड पर डालने के बाद अगर ये सही होगा तो बजर बजना चाहिए, नहीं होगा तो ये स्पीकर का ही वायर में चेक कर लेते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं ये कुछ नहीं, बीप का आवाज़ भी नहीं है इसमें। ओम्स में भी देख लेते हैं एक बार, देख सकते हैं कुछ ओम्स भी नहीं बता रहा है, यानी ये कट चुका है। एक स्पीकर और भी है, उसको भी चेक कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं ये स्पीकर, इसमें भी कुछ ओम्स नहीं बता रहा है, कंटिन्यूटी भी नहीं बता रहा है, यानी ये भी कट चुका है। स्पीकर को ओपन करते हैं, एक पीस देखते हैं ताकि सही तरीक़ा से आपको चेक किया जाए। स्पीकर देख सकते हैं, कुछ नहीं, बीप का आवाज़, कंटिन्यूटी नहीं बता रहा। मेरे पास एक न्यू स्पीकर है, देखते हैं उसको भी आप दिखा दे रहे हैं कैसे चेक होता है। स्पीकर देख सकते हैं, कंटिन्यूटी देख सकते हैं, बीप का आवाज़ भी आ रहा है। ओम्स में 8 ओम्स तक बताना चाहिए, देख सकते हैं 8 ओम्स। देख सकते ये नहीं है, सही बता रहा है। अब ये छोटा है स्पीकर, ये बड़ा है। ये 8 ओम्स 5 वाट का है, ये भी 8 ओम्स 10 वाट का है। ये भी हम लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा इसे लगाने से। ये ठीक ही रहेगा, अच्छा ही रहेगा, इससे बढ़िया। इसको हम लगा के आपको साउंड सुनाते हैं, देखते हैं स्पीकर का ही प्रॉब्लम है क्या है। इसको सबसे पहले कनेक्ट कर ही देते हैं इसको।
एक और स्पीकर है। स्पीकर आप ऐसे चेक कर सकते हैं मीटर से ही। 8 ohms बताएगा, फिर कंटिन्यूटी बताएगा। कभी कोई कॉइल पूरा शॉर्ट हो जाता है फिर भी ये बीप का आवाज़ आता है, लेकिन ohms आपको नहीं बताएगा। फिर 8 ohms कुछ हट के बताएगा, अधिक ohms बताएगा। ये हो गया आपका दूसरा स्पीकर का वायर। ठीक है, इसको स्पीकर का वायर जेक लगा दे रहे हैं, कनेक्ट कर दे रहे हैं। फिर इसको लाइन देख के देखते हैं क्या हो रहा है इसमें। ऑन हो चुका है, लेकिन साउंड आ चुका है, देख सकते हैं। साउंड आ चुका है, अधिक साउंड है, साउंड को कम करना होगा। देख सकते हैं साउंड, इसका साउंड आ चुका है। ये स्पीकर ही खराब था। ठीक है, इसको हम इस स्पीकर पे लगाएंगे, आपको दिखा रहे हैं। तो बचना मुश्किल है। कार्टून है, देख सकते हैं, ये कार्टून है। ठीक है, कार्टून का साउंड है। इसको देखिए हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। ये आपका देख सकते हैं, ये यहाँ एक स्क्रू लग जाएगा, ये यहाँ पर सही से बैठेगा, देख सकते हैं ये। ठीक है, एक यहाँ एक 4 स्क्रू पर आराम से टाइट हो जाएगा इसमें। तो देख सकते हैं ये इसमें छोटा लगा हुआ है इधर एक साइड का मैंने ओपन किया था। इसका जगह पर बड़ा भी लगा सकते हैं। ये 8 ohms का है, 5 वाट है। ये भी 8 ohms का है, 10 वाट है। ये ठीक है, इससे बढ़िया चलेगा, ये कटेगा नहीं। ठीक है, इसमें ये चाइना किट है, आप देख सकते हैं। ठीक है, इसी तरह आप नया स्पीकर लगा सकते हैं, साउंड का समस्या दूर कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो बंद कर रहे हैं।